सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल देवजीत यूट्यूब चैनल को और बेल को भी बजा दें सबसे आगे हाय लेटेस्ट गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब बढ़िया हैं, बढ़िया रहें। मैं हूं देवजीत, टेक्निकल देवजीत यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं आप सभी को स्वागत करता हूं। मैं आज जिस चीज़ के ऊपर वीडियो बना रहा हूं वो है कैसे आप लोग लगभग 7,000 के आसपास ऐसे प्राइस में एक बढ़िया सा तगड़ा सा कंप्यूटर असेंबल कर सकते हैं। जो जो पार्ट्स लगेगा वो मैं बोल दूंगा, उसको मंगाना पड़ेगा एंड असेंबल करना पड़ेगा। मैं सब दिखा दूंगा, कैसे असेंबल करना है, कैसे पार्ट खरीदना है, सब कुछ मैं दिखा दूंगा। लेकिन उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल को भी बजा देना पड़ेगा, ठीक है। मैं तमाम टेक्निकल वीडियो लाते रहूँगा, आप सभी को सब अपडेट पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल को भी बजा देना पड़ेगा। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, नहीं तो डिसलाइक कर देना और शेयर तो ज़रूर करना, क्योंकि मैं तो बहुत अच्छा वीडियो लाते रहूँगा टेक्निकल देवजीत के तरफ से। थैंक यू। जो जो पार्ट्स लगेगा उसको मैं बोलता हूँ, ठीक। नमस्कार फ्रेंड, अभी वक्त आ चुका है बोलने का। क्या बोलने का? एक को कंप्यूटर असेंबल करने के लिए क्या क्या पार्ट्स लगेगा वो भी तो बोलना पड़ेगा। उसी का वक्त आ चुका है, मैं भी बोलूँगा क्या क्या पार्ट्स लगेगा। तो सबसे पहले मैं बोलूँगा एक गो मदरबोर्ड। क्लेरियन का मदरबोर्ड है, ठीक है। 31 का बोर्ड है, क्लेरियन का मदरबोर्ड मैं रिकमेंड करूँगा। ये आप क्लैरियन ले लीजिए, जेब्रोनिक्स वगैरह वगैरह बहुत कंपनी है, लेकिन ये सबसे सस्ता में कम दाम में हो जाएगा, ठीक है। इसका दाम लगभग 1800 से 2000 रुपया से ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। और लगेगा इंटेल कंपनी का कोई भी प्रोसेसर, वो भी, लेकिन कोई भी नहीं, कोर टू डुओ या डुअल कोर सेकेंड जनरेशन, ठीक है। और लगेगा एक तो हार्ड डिस्क, लगेगा रैम DDR2 का होगा, ठीक है, DDR2 का रैम। और लगेगा एक तो SMPS, लगेगा एक तो कैबिनेट, और लगेगा तो मॉनिटर 16 इंच का ले लीजिए, कोई भी ब्रांड का, वो फॉक्सिन वगैरह ऐसा बहुत कंपनी का होता है, LG, सैमसंग, ये ले लीजिए कोई भी। इसका दाम लगभग कितना 3000 के आसपास होगा, तो भी 100, 250, 200 ऐसा कुछ इधर उधर हो सकता है। और लगेगा माउस कीबोर्ड। किसी का घर में अगर पावर सप्लाई का कुछ प्रॉब्लम होगा ना, तो एक UPS ले लीजिए प्लीज़। UPS क्या है? एक को कंप्यूटर के बहुत सेफ्टी में रखता है, ज़्यादा वोल्टेज आने से बचाता है, बिजली चल जाने से कंप्यूटर बंद नहीं होता, बहुत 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 सेफ्टी में रखता है। आप ले लीजिएगा। कितना दाम? लगभग 1800 से 2000 रुपया हो, लेकिन कंप्यूटर का बहुत सेफ्टी में रखेगा। और आपको चाहिए प्रोसेसर को ठंडा रखने के लिए एक को कूलर फैन, ठीक है, उसको कूलर फैन बोलता है। उसका कूलर हीट सिंक होता है, हीट सिंक के ऊपर एक फैन होता है, ऐसे फैन होता है, ठीक है, इसको ले लीजिएगा। और कूलिंग पेस्ट ले लीजिएगा, कूलिंग पेस्ट। और तो सॉरी फ्रेंड, मैं आपके पास हाथ जोड़ता हूँ, मैं इस बार असेंबल नहीं कर सका क्योंकि मेरा YouTube का ये फर्स्ट वीडियो है, इसीलिए मैं इस बार असेंबल नहीं कर सका, क्योंकि मेरा वीडियो छोटा करना पड़ेगा। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप सब्सक्राइब कीजिएगा ना तो मेरा चैनल बड़ा होगा और मैं बड़ा वीडियो अपलोड करते रहूँगा, ठीक है।
मैं बहुत टेक्निकल वीडियो अपलोड करूँगा। ये मेरा यूट्यूब में फर्स्ट वीडियो है, इसीलिए मैं बोलता हूँ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। अगर किसी को कोई भी सॉफ्टवेयर चाहिए तो मुझे तुरंत कमेंट बॉक्स में बोल देना, तुरंत बोल देना, मैं उसको भेज दूंगा। उसका जो गूगल ड्राइव होता है उसका आईडी भेज देना मुझको कमेंट में, मैं उसको तुरंत वो सॉफ्टवेयर भेज दूंगा। कोई भी सॉफ्टवेयर, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम किसी को चाहिए तो तुरंत मुझे बोलना, ठीक है। कंप्यूटर के जुड़ा हुआ कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बोलना, क्योंकि आप जो बोलेंगे उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम होगा तो ज़रूर मुझे बोलना, ठीक है। थैंक यू, आज के लिए धन्यवाद। सी यू सून, बाय बाय।